हेलो एवरीवन। सो वेडिंग सीजन एकदम इन है, तो मैंने अपने लिए ऑर्डर किए थे पार्टी वियर हील्स ट्रांसपेरेंट वाइट कलर में। बहुत ही प्यारे हील्स थे। ये मैंने मंगाए थे 600 रुपीज़ के। येस, एंड एक चीज़ शेयर करते हो, और आप मीशो से कोई 600 के अंडर हील्स मंगाते हो ना, तो वो काफ़ी है ना लाइट वेट आता है। अगर आप हैवी वेट हो तो आप वियर नहीं कर सकते हो उनको, बहुत अनकंफर्टेबल होता है। तो ये बहुत प्यारे से हील्स थे, मुझे देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगे। बट इसके अंदर ये देखो क्वालिटी थी ना, फिनिशिंग बिल्कुल भी नहीं था। ये नेल निकला हुआ था, एंड साइड से भी है ना ये इस तरीके का दिख रहा था। एंड इसके जो एजेस थे ना, वो पहनने के बाद बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल थे। दिखने में हील्स बहुत प्यारे लग रहे थे, बट पहनने के लिए बिल्कुल ही कंफर्टेबल नहीं थे। आपको कैसे लगे मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाय बाय।